यहाँ से मेन लाइन आएगा और यहाँ एक कमोड लगने वाला है, इसके लिए यहाँ प्लस का पॉइंट और वहाँ सामने में एक नल का पॉइंट पड़ेगा। पक्का कर दे सर। हाँ इसे सब पक्का कर दे, कच्चे रहेगा। अभी तो रहेगा कच्चा। खाली एक मुँह ले लेते हैं, बाकी आप कर लीजिएगा। हाँ खाली मुँह पक्का कर देंगे। हाँ इसको मिला के हम छोड़ देते हैं। हाँ। यह दूसरा बाथरूम है। ये हमारे अरमान बाबू हैं, काम कर रहे हैं अभी। इसमें काम बाकी है, यहाँ भी बाल मिक्सर है और यहाँ सामने गीजर का पॉइंट है।